एक दिन सारे जानवर एक हवाई जहाज में खुश खुशी जंगल की तरफ जा रहे थे। सब मस्ती कर रहे थे। तभी दो डेंजरस बंदर प्लेन में घुस गए। उन्होंने गन निकाली और सब जानवरों को डराने लगे। लेकिन तभी पायलट भालो और उसका दोस्त सफेद कबूतर आगे आए। दोनों ने मिलके उन गुंडों की अच्छी खासी पिटाई कि प्लेन को बचाया और सब जानवर सुरक्षित जंगल पहुंच गए। ऐसे ही मजेदार और एडवेंचरस कहानियों के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।